Om Ajnati Nirandasya Jnananjana Shalaka Chaksurum Militam Yena Tasmai Shri Guruve Namaha Guruve Gaurachandraya Anadikaya Tadale Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadbhaktaya Vanchakapaturvishya Kripasindurhyayeva cha Patitanam pavinibhyo Vaishnavibhyo Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhyaya Sivasai Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 First of all, by paying my unlimited dandamas pranams to the Divine Lotus Feet of Michalila Prahamsa Briga Acharya Sutra Sita Sri Sivar Pratiranta Narayana Swami Maharaj. Also to the Divine Lotus Feet of my beloved Siksha Guru Dev, Michalila Prahamsa Briga Acharya Patita Pavansila Gaur Vinda Maharaj. And also to the Divine Lotus Feet of Om Vishnu Pada Sutta Sutta Sisivan Bhakti Vedanta Dhammaraj and to my beloved Siksha Gurudev Om Vishnu Pada Sutta Sutta Sisivan Bhakti Vedanta Sridhar Maharaj who is mercifully present here. To all the Gurus in our Rupa Nuga Guru Nam, to all the Vaishnavas, Vaishnavis, and also to all the prospective guests, my Dhammaraj Pranam. So, today, after a wonderful celebration of Radha Ashmi, we are gathered here in the lovely house of Krishna Kripa and Sudevi, Shama Priya, sorry. Also Sudevi is here, I think, or not? So, it is said by the Lord Himself that this Nam Sirkitan, this preaching, has to go on uninterrupted. Satatam kirtayantu mam yetantasya dridha vartaha namasyanche cha mam bhakta nitya yukta upasate. Very wonderful, Krishna is explaining this. That my devotee is always engaged in satatam kirtayanto mam. What is this kirtan? This kirtan is not only together singing, but it is also preaching. This preaching mission of Mahaprabhu, the one who is taking shelter in this preaching mission, is very fortunate, actually. And the Lord is explaining that we have to have yatantas dridha vartaha. We have to be very, we have to take an oath that this mission is my life, my true life. And that's why mam bhakta. With this surrendered mood, we have to give respect to the Lord and His devotees. And this, in this way, we have to fulfill our life with all our energy, body, intelligent, man, tan, dhan. That is our true goal of life. My Guruji told me, try in this lifetime only serve
Hari Guru Vaishnavas. Try to do only that. Try to dedicate your life for that. Then your life will be successful. So, why I'm saying this? Because we have celebrated a very nice festival for not only for our guest who came yesterday. Many people came, like 500 people. On Radha Asmi, it is not common, actually. Never in Holland it has been done like this. Sometimes India also, you know. They are also not, sometimes gathering 500 people, you know. Because Janmasmi, everyone is coming, but Radha Asmi, no one knows the glories of Radharani. But somehow or another, by the will and the grace and of Radha, Rani herself, because that is actually our mood. We are from the Gaudiya Vaishnavism. In this line, our Ishtadev is Radharani, and our Gurudev Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj always was wishing that Radha Asmi has to be more bigger than Janmasmi, because without Shakti, the Lord is zero. So, I was feeling very joy in my heart to see how Radha Rani's, but not only that, Bhaktivedanta Narayan Maharaj's, his kripa, through his dear sannyasis, is floating now towards us. Truly is floating. There is nothing, it is not our own endeavor. Don't think like that. That is our endeavor. It is the endeavor and the wish. It begins with the wish of the Vaishnavas from their heart. Everything is manifested. And their wish is not only to celebrate Radha Asmi in a big way, in a big event. No. Their desire is very deep, very broad. And in the near future, we'll have many responsibilities. It is starting now. This 5 years of seminar was just getting the right people, the right civics in the right places. For that, we needed 5 years. Now, we can see that our seva team is now getting so mature, so many responsibilities, mood are there, that we can organize this kind of festival in a very professional way. People were very, very impressed yesterday. All the guests came. I also became very surprised also. And I say, I also yesterday saw, you know, everybody very, very be carefully. Everybody, they are doing this own duty, you know. Everybody. If like this, you are householder, if your house 5, 6, if some guest coming, you are become mad, you know. You know, can become mad. How you can give to person, you know, give to some food, how you can treatment them, how you can do behavior. Only 5 people if coming to our house. And yesterday, how many devotees coming, you know? Many devotees coming, you know? So they are, so everybody became very happy. I also became so happy, you know? Actually, Maharaj, yesterday when he came to Maya, the whole night he actually granted so much mercy to all the seva teams. He spoke so much with satisfaction to the seva teams. He spoke, and by speaking this, all you who is engaged, some seva, got the mercy to his vrinda, to his birds, what he actually spoke yesterday. He was, and when the sadhu is pleased, you have to think that Radharani is also pleased. That is our sign. So, you know, yesterday I also saw, you know, India, where I are going, our temple. I also saw Delhi temple. I also saw Naida, I also saw Mathura, I also saw this Vrindavan. How many devotees are coming, you know? I saw yesterday this Facebook, where is the, how is the going, everything. But
Here is the, you know, how much devotee coming here, how they are to get prasad, and also when their entry, you are give some juice, and between, give some nice prasad also Dawat. Between. And the last, first, middle, and the last also, you are give prasad, and no money, you know, no without money. And their big hall, you know, everybody surprised, you know, how their Janmashtami also very nicely celebrated and spent a lot of money. Again, after 15 days, again they are the big festival and same hall, you know. Mm-hmm. If somebody do marriage to some daughter, maybe you know, maybe daughter, maybe whole life money they are save, then that marriage of a daughter they can use. But here, after 15 days, you know. And not only that, every year. Every year we're going to do like this and it will grow and grow. There is no exception anymore. Every year, Gaudiya, Netherlands, will organize this two festival. And not only that, a very big retreat festival. Three festivals, actually, events in a year. And for sure. Yesterday... Very proud of what we are doing, but we have to have many, lots of gratitude, you know, that we came on this mission, on this path of bhakti yoga, in this Mahaprabhu's mission. Somehow or another, we were all fallen, but Mahaprabhu gave this a sthan or a place where we can give our energy, our time and everything and do seva without any expectation, nishkam. That is the mood of a Vaishnava. So, by saying this, actually, we have to know that we have a big responsibility. Not only me, not only our sadhus, not only the management of this organization, but we all have a great, great responsibility. And we will see how we are gonna how we gonna proceed, more responsibility will come in each another. So there is a sign, actually. There is a very sign that we are now heading somewhere where we are gonna have many impact on many lives, many jivatmas. Who wants to be also in this organization? Who's feeling, oh, I want to be a part of it? But we are the seva team. So everyone who is going to come in contact with us, we have to be very clear what our dealing is, what we are doing actually, how we are actually attracting people in a very good way. So please, I'm asking you all, be sincere in your life.
don't waste time in doing things what is actually not favorable. Try, because it is not only an event. When people are coming through the event to our house, they will see, they have to see a true Vaishnava or Vaishnavi. In their, all his behavior, in their sadhana and everything. And when we are very strong in our sadhana, Gurudev will pick us up and give us a place in his sthan. We cannot imagine. We are very close to the fire, it says. We are very close. We cannot imagine. How many qualified Mahabhagavats from the highest atmosphere came to our, in this degraded land, towards us. We came in contact. We cannot imagine. So please, I'm asking you, take this responsibility. Try to be very sincere in your heart and try to see where, which is my weakness in my sadhana and try to become very strong. Because we all gonna need you. Mahaprabhu will need you in the future to do many, many, many responsible tasks. So you were the chosen one, actually. We are just starting. Let me make this clear. We just started this mission from this. We just started. And you were the chosen one who Paramatma is inspired to come to the seminar. But 5 years is nothing. We have to do many, many. We have to go every year. We're seeing progress, progress, progress. And one day we will have a very wonderful situation. I'm guaranteeing you. A very wonderful situation. But with that situation, we have to be very, very qualified. Very qualified Vaishnavas. So my prayer is to Radharani's lotus feet that she will grant us this mercy so that we become very strong devotees and we can serve her lotus feet as she desires. Let it be an instrument in her hands and in the hands of the Vaishnavas. So by only pleasing the Vaishnavas, Sribati Radharani, our life will be truly successful and we will gain the highest, highest atmosphere and serve the divine couple in very close, close situation, very intimate situation. That is actually what is reserved for us. So that is a practice. We are practicing now how to serve the Lord by doing this kind of events, by always engaging. Yesterday, we were so much focused that Maya was not there. We were totally focused on how we can serve and how everything will be going good. That is the mission. That's so, yesterday, this event plaza became Golok Vrindavan, truly. It was Golok Vrindavan. That is how everyone is engaged and the Lord, Divine Lord is there. And we are all serving the Divine Lord for their pleasure. We are practicing now everything. So please, be a part of it. Don't become weak. Be strong every time. When weakness is coming, just kick that weakness out of your mind. And become a very strong devotee with very determination that in this lifetime, that is my life, I will give my totally my life for the mission of Mahaprabhu. I'm thanking you all. And also, Nalini Didi, thank you for coming from UK. It was very important for us because what I'm hearing, also what I'm thinking is you truly, because you are an old sevak, you are Gurudev's disciple. In time of Gurudev, I heard one Harikatha, I think 1 week ago, and I was thinking, oh, that is a very, I was hearing Srila Gurudev's Harikatha, and between, I heard a voice. I was thinking, who is that? Wonderful voice. And then I was listening, oh, that's Nalini. So in that time, you were pleasing Gurudev also. So that is very important. Kirtanyas is very important for us. So also thanking for willing to come, because there is also, UK is also, responsibilities are there, but somehow you came to join our party, and I hope in the future, in this kind of events, you will always be there, because you are part of the team. Thank you. Mm-hmm.
Hare Krishna. Okay. One. Kirtan. Listen to some Harikatha. Okay. Bala Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna. Krishna.
Jnananjanasalakaya Chakshorunmilitam Jena Tasmai Sri Gurave Nama Gurave Gaura Chandraya Radhika Jayai Stadalai Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadbhaktaya Namo Nama Vanchakalpataruruvhasya Kripa Sindhu Bhaivacha Patitanang Pavanebho Vaisnavebho Namo Nama Ajanulambita Bhujau Kanika Badatau Sankirtanai Kapitarau Kamalaya Taksau Vishwambharau Dijabharau Yugadharma Palau Bande Jagat Priyakarau Karunavatarau Bhajami Radhang Maravinda Netrang Smarami Radhang Madhura Smitasyang Badami Radhang Karunabharadrang Tato Mamanasti Gatirna Kwapi Bansi Karana Nipanititas Kalitam Sikhandam Bhrashtacha Pitavasanam Brajaraja Sunam Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasadi Gauru Bhakta Vrinda Bolo Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Bolo Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Sarvapratham Mari Guru Pad Padma Nitalila Bravishnu Vishnu Pad Ashtotar Satasri Sri Sri Madh Bhakti Sri Rup Siddhanti Goswami Maharaj Ki Charna Kamal Me Anant Koti Sashtanga Dandavat Pranam Karta Hum Tat Pashyat Mari Sikhya Guru Pad Padma Nitalila Bravishnu Vishnu Pad Ashtotar Satasri Sri Sri Madh Bhakti Vedanta Sri La Narayana Goswami Maharaj Ki Charna Saraj Me Sraddha Puspanjali Arpana Karta Hum Upasthit Vaisnava Vaisnavi माता पिता भाई बहनी सभी को मैं यथाजोग्य प्रणाम करता हूँ हरे कृष्णा हम लोग श्रवण कर रहे थे माधुर्य कादम्बिनी क्या सुन रहे थे मैंने एक सुंदर स्टोरी सुनाया था बिफोर आई यू नो टोल्ड वन स्टोरी समबडी रिमेम्बरिंग दिस स्टोरी बोलो व्हाई भक्ति इज द सुपीरियर Gyan, karma, yog, but why bhakti is the superior? Can you tell what is this story? There was one. Take this mic. Our mic thano kahan gaya? Bola bola. Ha bola. Once there was a man. Yeah. Minds of other people by seeing the forehead, he could know how he was feeling. Yeah. And he saw one person, and that person was very sad. And he asked, why? And he thought, okay, I will give him some advice. He said, okay, go to your house, and I will tell you how you can find one treasure. And he said, he told, okay, don't dig in the west, because there are... there's one snake, it will bite you. Don't go to the south, don't dig in the south also, because there are bees, they will stick you. Yeah. And don't dig in the east, because there are ghosts and everything. But if you dig in the north, you will find the treasure. And the conclusion of the story is, you only have four sites where you can go. You should not go to karma, but that's like bee. Like the bees, it will stick you and it will sting you. And don't go to the snake, don't go to
gyan work, because it will, it's like spiritual seaweed of your soul. And don't go to the west, to the east. Jog marg, because that's also not very high. But if you go to the north, if you will do bhakti, then you will go up to Radha Krishna. And bhakti is superior to all the others. Okay, thank you. Hare Krishna. Hum log sravan kar rahe the Madhurya kadambini granth mein. Shri Vishwanath Chakravarti Thakur ne bataye kahin kahin par किसी वेद में कहीं ज्ञान को भी कहीं श्रेष्ठ बताया गया, लेकिन वहीं पर बताया गया नहीं ज्ञान से भक्ति की श्रेष्ठ है, क्योंकि जो भक्ति है भगवान को बताया भगवान कौन है, बोले भगवान रस स्वरूप है, भगवान आनंद स्वरूप है, भगवान प्रेम स्वरूप है, और भगवान अखिल रसामृत मूर्ति, भगवान में जितने सारे रस है, रस 12 रस है, 5 मुख्य रस और 7 गौण रस, कहती जितने सारे रसों का जो मूर्तिमान स्वरूप है, कहती भगवान कृष्ण है। इसलिए कृष्ण गीता में खुद कहते हैं, बोले हे अर्जुन ब्रह्मण ही प्रतिष्ठा अहम्। जिसको ज्ञानी लोग ब्रह्म कहते हैं, कहती वो ब्रह्म क्या है, कहती ये ब्रह्म को मैंने प्रतिष्ठा की। और उपनिषद में बताया जद अद्वैत ब्रह्म उपनिषद ही तत्पस्य तनुभा। जिसको ज्ञानी लोग ब्रह्म कहते हैं वो ब्रह्म क्या है, बोले ये भगवान की अंग कांति, भगवान की जो प्रकाश है इसको ही ज्ञानी लोग ये ब्रह्म कहते हैं। और गीता में कृष्ण कहते थे साम अव्यक्त चेतसाम अव्यक्तम ही गतिर दुखम। कृष्ण कहते हैं अर्जुन जो लोग मेरे को निराकार निर्विशेष ज्योति स्वरूप मानते हैं उसका जो गति है वो दुखदायी है, वो गति दुखदायी है। इसलिए भागवत में भगवान कहते हैं दीयमान अपि न गृह्णति मत सेवक मत सेवनो बिना। अगर मैं अपना भक्तों को मुक्ति देना चाहता हूँ मुक्ति ले लो, भक्त लोग कहते नहीं हमें मुक्ति नहीं चाहिए, हमें तो आपकी चरण की सेवा चाहिए हमें। इसलिए जब देव कृष्ण मातृगर्भ में आए 33 करोड़ देवता एक साथ में स्तुति कर रहे थे भगवान को, बोले हे प्रभु जे अन्न अरबिंदाक्ष विमुक्त मानिन त्वय जात अभिशुद्ध बुद्धय तत्व पतंति अध अनादृत जुष्म दंग्रह। इसका मतलब है बोले हे प्रभु आपका चरण कमल को छोड़ करके आपकी भक्ति को छोड़ करके जो ज्ञान मार्ग में जाते हैं बड़ी उच्चे पद को प्राप्त करने पर भी उनको वहां से गिरना पड़ता है, वो पतन होते हैं। लेकिन जो तेरे भक्ति को आश्रय ग्रहण करते हैं सारे विघ्न को ऊपर में उनकी सर के ऊपर में प्यार रख करके वो निर्विघ्न रूप में विचरण करते हैं, तुम्हारी भक्तों का कभी पतन नहीं होता, तुम्हारी भक्तों का कभी पतन नहीं होता तुम्हारी भक्तों को। इसलिए विभिन्न पुराण का उदाहरण दे करके श्रील विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर उदाहरण देते हैं भक्ति ही सर्वश्रेष्ठ है, भक्ति ही सर्वश्रेष्ठ। इसलिए कहते भक्ति रे वैव नयति, भक्ति क्या करता है, बोले जीव को भगवान की भक्ति भगवान तक ले जाता है। भक्ति रे वैव दर्शयति, अगर भक्ति को आश्रय ग्रहण करिए भक्ति भगवान को दर्शन कराता है और भक्ति ही भगवान तक पहुंचा देता है। इसलिए भक्ति की ही महिमा है। इसलिए हमें क्या करनी चाहिए, भगवान की भक्ति करनी चाहिए। इसलिए श्री सूरदास जी क्या कहते हैं, सबसे ऊंची प्रेम सगाई, जग सबसे जो ऊंची भगवान की प्रेम है। इसलिए भागवत में इसका प्रमाण दिया, बोले क्या दिया, देखो ये स्टोरी भी मैं कल सुनूंगा, देखूंगा कौन मेरे को बोल पाता है। टुमारो आई ट्राई टू लिसनिंग दिस स्टोरी फ्रॉम यू, ओके यू ट्राई रिमेम्बरिंग दिस स्टोरी, शी इज द गुड यू नो शी द लिटिल बिट शी ट्राई रिमेम्बरिंग दिस स्टोरी। हाँ देखो ये स्टोरी यू आर ट्राई रिमेम्बरिंग, ओके। कहते श्री सुखदेव गोस्वामी पहले ये ब्रह्मज्ञानी थे,
वो जन्म होते ही बोले जंग प्रभजंत मनुपेत मपेत कृत्यम द्वैपायन बिरह कातर आजु भाव पुत्रेति तन्मयतया तरभोभिनेदु स्तम सर्वभूत हृदय मुनिमान तस्मि। सुखदेव गोस्वामी जन्म होते ही, जन्म हुए उसी समय में ही अपना संसार को छोड़ करके जंगल में चले गए और बहुत बड़े ब्रह्मज्ञानी। एक होता है ज्ञान और एक होता है विज्ञान। ज्ञान होता है साधारण रूप में, जैसे हमको सारे को ज्ञान है, लेकिन विज्ञान उससे कहते हैं जो अनुभूति को साथ में रियलाइजेशन होनी चाहिए, हैं रियलाइजेशन इसको कहते हैं अनुभूति को साथ में ज्ञान। इसलिए श्री सुखदेव गोस्वामी संपूर्ण ब्रह्म के अनुभूति और ब्रह्म में डूबे हुए थे, हैं ब्रह्म चिंता में डूबे हुए थे। लेकिन जब श्री व्यास देव जी ने ये भागवत ग्रंथों को रचना की, देखा ग्रंथ तो बड़ा सुंदर है, लेकिन अब ये ग्रंथों को हम पढ़ाए किसको? लेकिन श्री सुखदेव गोस्वामी मेरा जो बेटा था वो तो सब कुछ छोड़ करके जंगल में चला गया और ब्रह्म का चिंता में डूबा हुआ है, हाँ ब्रह्म चिंता में ये डूबा हुआ हुआ है, बोले उसको वापस कैसे लाएंगे? बोले श्री व्यास देव के चार शिष्य थे। कितना शिष्य थे? कहते उनकी चार ही शिष्य थे। एक दिन व्यास देव जी ने बोले देखो बच्चों मेरे शिष्य, मेरे एक तोता था, हैं कहते तोता था मेरा, एक तोता था प्यारेट था, कहते वो कहीं जंगल में चला गया, कहते जंगल से ये तोते को पकड़ करके ला सकते हो? बोले गुरुजी जंगल में तो बहुत सारी तोते हैं, हमें क्या पता आपका तोता कैसे हैं। इसलिए व्यास देव जी ने कहा देखो बच्चों मेरे तोते को पकड़ने का जरूरत नहीं, मैं तुम चारों को चार में मंत्र सिखा देता हूँ, ये मंत्र सुन करके जो तोता अपनी आप पकड़ में आ जाए समझना वही मेरे तोता है। बोले ऐसे मंत्र? बोले हाँ। तो उन्होंने पहला चेले को उन्होंने पहला मंत्र सिखाया, वो मंत्र किया था बोले राधा रानी स्वयं कहती मंत्र, जो राधा रानी के मुंह से ये मंत्र निकली है, वो मंत्र किया है कृष्ण कितने सुंदर है, कृष्ण कितने सुंदर कृष्ण है। बोले बराहा पीड़म नटवर बपुहो कर्णयो कर्णिकारम बिभ्रत बास कनक कपिशयम वैजयंती च मालांग रंध्राण बेणुरधर सुधया पुरयान गोप वृंदई वृंदारण्य सपद रमणम प्राविशस्तत गीत कीर्ति। ये श्लोक में बताया कृष्ण कितने सुंदर है कृष्ण। बोले कैसे है? बोले बराहा पीड़म अपना सर में मोर पंख लगाते, नटवर बपुहु बोले कृष्ण कैसे? बोले नटवर, नटवर मतलब क्या? शंकर जी का नाम नटराज, शंकर जी नटराज, लेकिन कृष्ण कौन है? बोले नटवर, नट मतलब शंकर, बर मतलब शंकर का भी जो पति है, शंकर जी का भी जो पति है। बोले शंकर जी का पति कैसे हो गए? बोले कृष्ण जब रास करते हैं शंकर जी गोपी बन करके आते हैं, ठाकुर जी की दर्शन करने के लिए शंकर जी गोपी स्वर रूप में शंकर जी स्वयं आते हैं। अब ये गोपियों का पति कौन है? बोले कृष्ण है, इसलिए नटवर। और नट मतलब होता है शंकर जी सबसे बड़ा सुंदर नृत्य करते हैं, इसलिए शंकर जी के नृत्य को तांडव नृत्य कहते हैं, हैं तांडव नृत्य शंकर जी की। शंकर जी पहले सोचते थे मैं जितने सुंदर नृत्य करता हूँ है ना जगत में, और इतना सुंदर कोई नृत्य नहीं करते हैं। लेकिन कृष्ण जब कालिया के सर के ऊपर नृत्य की, शंकर तो देख देख करके बोले बाबा रे, मैंने सोचता था सबसे बढ़िया मैं नाचने वाला हूँ। कृष्ण ने दिखाया, देखो बहुत लोगों को नाचते हुए देखते होंगे, कोई रस्सी के ऊपर नृत्य करता है रस्सी के ऊपर में, कोई सर पर कलसी रख करके नृत्य करता है, कोई तलवार के ऊपर नृत्य करता है, लेकिन आपने कभी देखा सांप को ऊपर में, सर्प को, सर के ऊपर कोई नृत्य करते हुए देखा? कालिया की सौ फणा था, हैं, लेकिन कृष्णा
सारे फणों को बचाते हुए एक फण से दूसरे, दूसरे से तीसरे जब नृत्य कर रहे थे, इतने में सूरदास जी बड़े सुंदर भजन गाते हैं, सारे देवता लोग उतर करके आ गए। सूरदास जी प्रसन्न होकर गा रहे हैं, बोले क्या गा रहे हैं, बोले तांडव गति मुंडन पर नाचत गिरिधारी, तांडव गति मुंडन पर पम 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 पद पद गत पम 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 पन पौ पर पम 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 पद पद गत पम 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 पन पम बिंग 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 बिनत करत बिंग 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 बिनत कर नाग बधुआली तांडव गति मुंडन पर नाचत गिरिधारी सन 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 का इक गन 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 गंधर्व गन नाम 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 नारद मुनि साव देत ताली तांडव गति मुंडन पर नाचत गिरिधारी तांडव गति मुंडन पर नाचत गिरिधारी बम बम बलिहारी बम बम बलिहारी। इसलिए श्री शंकर जी कहते हैं बम बम बलिहारी, मतलब क्या, बोले श्री प्रभु की जय हो, बोले श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय, लाउडली बोले श्री कृष्ण कन्हैया लाल की। इसलिए शंकर जी बोले प्रभु मैं तो सोचता था सबसे बढ़िया नाश्ता मैं हूँ, लेकिन प्रभु आपका जैसे नृत्य है, बोले बम बम बलिहारी, प्रभु आपका बलिहारी हो, आपकी जय जयकार हो। इसलिए भगवान की बोले नटवर, इसलिए बोले नटवर बेसह, इसलिए बोले बराहा पीड़म नटवर बपु कर्णयो कर्णिकारम, दोनों कानों में कृष्ण एक कन्हैयर फूल लगाते हैं। कन्हैयर फूल देखे हो, वो फूल ऐसे होता है, वो फूल ऐसे होता है, इसलिए कहते जो कन्हैयर फूल ऐसे, बोले एक क्यों लगाते हैं, दो क्यों नहीं लगाते, बोले कारण है कृष्ण जब नंदगांव में रहते हैं ना, गोपियों से राधा रानी से ये नहीं बता सकते आज मैं किधर गैया चराने जाऊंगा, आज मैं कहाँ लीला करूंगा, आज मैं कहाँ कुंज बनाऊंगा, कृष्ण बोल नहीं सकते पिता माता को सामने। इसलिए कृष्ण जिधर जाएंगे ना, वो कान में वो फूल को उधर रख लेते हैं, ऐसे फूल होता है ना, कृष्ण ऐसे घुमा देते हैं, बोले गोपियां इस तरफ में आ जाना, आज हम इधर जाऊंगा। इसलिए कहते दो कान में कृष्ण एक फूल लगाते हैं, कर्णयो कर्णिकारम, बोले बिभ्रत बास, बोले कृष्ण कौन सा रंग के कपड़े पहनते हैं, बोले पीले, बोले क्यों पीले रंग क्यों पहनते हैं, हैं, बोले तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरि प्रिय। इसलिए राधा रानी के जो रंग है वो पीता रंग, पीला वर्ण है, येलो कलर है, मानो कृष्ण येलो कलर के पहन करके राधा रानी की प्रति प्रेम को प्रकाश करते हैं। और राधा रानी कौन सा रंग की वस्त्र पहनती हैं, बोले नील बसना गौरी रूपे गुण धन्या, नील वस्त्र, बोले क्यों, बोले कृष्ण का रंग नील रंग है। ये बोले बिभ्रत बास कनक कपिशयम बैजयंती चमालम, भगवान जो माला पहनते हैं ना, कहते उसको वैजयंती माला, वैजयंती माला मतलब जो गले से लेकर के चरण तक हो, हैं, कभी पांच रंग का कभी सात रंग के फूल से जो बना हुआ माला को धारण करते, बोले वैजयंती च माला, बोले रंध्रान बेनुरधर सुधया पुरयान गोप वृंदई। इसलिए कृष्णा बंसुरी बजाते हैं, बोले क्यों बंसुरी बजाते हैं, बोले बंसुरी में दो गुण है, कितना गुण है, दो गुण, बोले दो गुण क्या है, बोले पहला गुण है बंसी अंदर एकदम खोला ये होता है, बंसी का अंदर ना पूरा खाली होता है, बंसी में कुछ नहीं रहता है, अंदर में एकदम खाली रहता है। इसलिए कृष्ण शिक्षा देते हैं मेरे पास में आओ, अपना दिल को खोल करके, भर करके नहीं, अपना दिल को खोल करके, मतलब हृदय में कुछ लेकर के मत आओ, हृदय को खाली करके आओ, तभी तो मैं प्रेम से भरूंगा ना। अगर पहले से ही अगर भर करके आओगे फिर मैं क्या भरूंगा, इसलिए दिल को खाली करके आओ, एकदम सरल बन करके आओ,
हैं, और मैं जैसे चाहूंगा, देखना जैसे चाहते हो ना वो बंसुरी वैसे बजती हैं, हाँ बंसुरी ठीक वैसे बजती हैं, इसलिए मैं जैसे चाहूंगा तुम्हारे हृदय में ऐसे ही प्रेम को मैं भर दूंगा। इसलिए राधा रानी कभी कभी कहती हैं अगली जीवन में तो मैं और राधा ही नहीं बन करके आऊंगी, आऊंगी तो मैं बंसुरी बन करके आऊंगी। बोले क्यों? बोले देखो ये बंसुरी ने कितने सौभाग्य किया है, कृष्ण गोप हम गोपी है लेकिन कृष्ण का अधरामृत में हमारी अधिकार है, लेकिन ये बंसुरी तो अंगूठा दिखा दिखा करके हमें हैं क्या करता है, सारे रस को यही चूस रहा है, हैं? और कृष्ण का होठ कितना सुंदर, एकदम बिंब फल एकदम लाल वर्ण के, लेकिन ये बंसुरी सारे रस को यही चूस रहा है। और देखो कृष्ण का होठ कैसे नीला हो गया, कृष्ण का होठ कैसे नीला पड़ गया। बोले क्यों? बोले सारे रस यही चूस रहा है सबके सब, और कभी अपना हाथों में, कभी कमरे में, कभी इसको अधर में धारण करते हैं, लेकिन कहाँ हम गोपी हैं और हम कहाँ कृष्ण के पास में फटक नहीं पाते हैं। इसलिए अगली जीवन में और मैं राधा नहीं, अगली जीवन में मैं श्री बंसुरी बन करके आऊंगी, फिर तो ये कृष्ण हर समय हमें अपना पास में कृष्ण हमें रखा करेंगे। देखो मेरे तरफ में एवरीबॉडी लुक मी, यू नो कृष्ण राधा, ये राधा रानी क्या कहती हैं, ये बंसुरी को कितने सौभाग्य, कृष्ण बंसुरी ऐसे बजाते हैं ना, वो उदाहरण देते हैं जैसे एक राजा महाराजा की सेवा करते हैं, जैसे राजा क्या करता है महाराज डल्लभ गद्दी के ऊपर बेड के ऊपर सोता है, बोले कृष्ण का अंगुल कितने कोमल है, बंसुरी को ऐसे रखते हैं ना, मानो कृष्ण का अंगुल नहीं ये डल्लभ गद्दी है। उसको बाद में फिर तकिया, तकिया पिल्लो होनी चाहिए, बोले पिल्लो क्या, बोले इनके अधर, जैसे ऐसे रखते हैं अधर को ऊपर बंसुरी के रखते हैं, कहते उनका अधर नहीं ये पिल्लो है। फिर जैसे राजा महाराज का चरणों सेवा करते हैं, मैसेज करते हैं, कृष्ण ऐसे अंगुल चलाते हैं ना, ऐसे ऐसे कृष्ण ऐसे ऐसे अंगुल चलाते हैं, बोले अंगुल नहीं चला रहे हैं ये बंसुरी की चरण की सेवा कर रहे हैं, हैं? और कृष्ण का कान में जो कुंडल है, बोले कुंडल नहीं, जैसे राजा महाराज का सर के ऊपर छत्री धारण करते हैं, अम्ब्रेला धारण करते हैं, ये छत्री है कुंडल नहीं। बोले कृष्ण का आंखों का जो पलक झपती है, बोले ये पलक झपना नहीं, जैसे किसी राजा महाराज को पंखा झुलाते हैं, जैसे उसको हवा करते हैं। देखो कृष्ण ये बंसुरी को कितने सेवा करते हैं, इसलिए अगली जीवन में हम बंसुरी बन करके आऊंगी। किसने कहा कृष्ण को क्या पता चलेगा तुम बंसुरी बन करके आई हो, बोले जरूर कृष्ण सब जानते हैं, कृष्ण को पता चलेगा राधा रानी ही ये बंसुरी बन करके आई, फिर राधा रानी हमें अपना हर समय में अपना पास में रखा करेगी, है? बोले रंध्रान बेणुरधर सुधया पुरयन गोप बृंदय बृंदारण्यम स्वपद रमणम प्राविशस्तत गीत कीर्ति। कह देखो ये वृंदावन ने कितने पुण्य किया ये वृंदावन धाम। बोले क्यों? कृष्ण नंगे प्यार में सर्वत्र ब्रज में भ्रमण करते हैं, जब भ्रमण करते हैं कृष्ण का चरण स्पर्श पा करके ये पृथ्वी कितने प्रसन्न हो रही है। बोले जो पृथ्वी में जो घास, बोले घास नहीं, जैसे मानो कृष्ण का चरण स्पर्श पा करके उनकी रोंगटे खड़े हो रहा है। बोले उसमें जो झरना, बोले झरना नहीं, जैसे मानो कृष्ण का आंखों से, कहते श्री गिरिराज गोवर्धन की आंखों से जैसे ये आंसू प्रवाहित हो रहा है, ये इनकी आंखों से आंसू प्रवाहित हो रही हैं, ये वृंदावन धाम की कितने महिमा। और कृष्ण जब कृष्ण सखाओं को साथ में वृंदावन में प्रवेश करते हैं, जितने सखा है ना कृष्ण की जय जयकार करते हैं, भले श्री कृष्ण कन्हैया लाल की, अरे जोर से बोलो लाउडली, बोले श्री कृष्ण कन्हैया लाल की, इसलिए जय जयकार करते हुए वृंदावन में प्रवेश करते हैं। बोले श्री सुखदेव गोस्वामी पहले ब्रह्मज्ञानी थे, वो ब्रह्म कोई सर्वश्रेष्ठ ब्रह्म चिंता में डूबे हुए थे, हाँ अहम ब्रह्मास्मि तत्वमसि प्रज्ञानाम ब्रह्म उसमें, लेकिन जब इनके कानों में कृष्ण कितने सुंदर है, जब इनके कानों में प्रवेश किया है ना, सुखदेव गोस्वामी तो पागल हो गए, बोले तो हम तो जो ब्रह्म को निराकार निर्विशेष उसका रूप नहीं, लेकिन इतने सुंदर कृष्ण
इतने सुंदर कौन है, इतने सुंदर, इसको सुनते उन्होंने सारी ब्रह्म ज्ञान ध्यान को त्याग दिया और निकल करके आ गए। आ करके इनका जो व्यास देव का शिष्य थे ना, इनसे पूछे, बोले भैया ये श्लोक तुमको कहाँ से मिला है, तुमने ये श्लोक तुम ला कहाँ से लाए। बोले हमारे जो बड़े गुरुजी श्री व्यास देव जी ने बोले मेरे एक जो प्यारे तोता था कहीं चला गया, उन्होंने बोले उनको पकड़ करके ला दो। हमने कहे हमको पता कैसे चलेगा जंगल में बहुत सारी तोते। तब हमारे गुरु जी बोले ये श्लोक को सुन करके जो अपनी आप पकड़ में आएगा समझना वही मेरे तोता है। तब श्री सुखदेव गोस्वामी बोले मैं वही तोता हूँ, मैं वही तोता हूँ हैं। इसलिए तब उन्होंने पहला श्लोक में उन्होंने ब्रह्म ज्ञान को छोड़े। अभी उनको प्रश्न करते हैं, देखो जगत में उदाहरण देते हैं, अभी भक्ति हम ये कृष्ण को क्यों करें? कहते भक्ति हम कृष्ण को ही क्यों करें, और भी तो बहुत सारे देवा देवी है ना, पर हम कृष्ण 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 को पीछे पड़े सबके। बोले भैया और भी सब देवा देवी है ना, उनको पकड़ो ना, केवल कृष्ण को क्यों पकड़ते हो? देखो इसका रहस्य बताए, बड़ी रहस्य यहां पर बताए। जैसे इसी जगत में देखना, जब किसी लड़की की किसी लड़का से शादी होता है, किसी लड़की से किसी लड़का का शादी होता है, सबसे पहले जो लड़की वाले सबसे पहले क्या चीज देखते हैं, सबसे पहले वो लड़का देखने में कैसे, भले ही कोई चीज नहीं देखे, भले ही कोई चीज नहीं देखे, वो लड़का कैसे है सबसे, कहते भैया उसका पर्सनालिटी बड़ा सुंदर है, कहते ना सबसे पहले ही देखेंगे उसका पर्सनालिटी बड़ा सुंदर है, सबसे पहले ये चीज देखेंगे, भले कोई चीज नहीं देखे हैं, सबसे पहले ये चीज देख, पर्सनालिटी बड़ा सुंदर है, सबसे पहले ये देखेंगे। इसलिए भैया हम भी कृष्ण से शादी तो करेंगे, कृष्ण को भक्ति तो करेंगे, इसलिए पहला है कृष्ण देखने में कैसे है। बोले कृष्ण इतने सुंदर, कृष्ण इतने सुंदर, कभी कभी गोपियां कृष्ण को ताना मारते हैं, हैं ताना मारते हैं। बोले नंद लाला तू यदि हो तो लाली गला कट जाती करोड़ों की, मतलब है अच्छा हुआ तुमको लाली नहीं बना करके लाला बना दिया। बोले क्यों? बोले अगर तू लाली लड़की होती है ना तो इतने सुंदर, तू इतने सुंदर, दुनिया में जितने लोग क्षत्रिय है ना तेरे को पाने के लिए आपस में युद्ध करके सबके सब मर जाते, हाँ आपस में युद्ध करके सबके सब मर जाते, क्योंकि तू इतने सुंदर, अच्छा हो गया तेरे को लाली नहीं बना करके लाला बना दिया, तू इतने सुंदर हो। इसलिए हमारे ब्रह्मा जी कहते हैं भूषणांग भूषणांग में, हैं भूषणांग भूषणांग में, इसलिए हमारे जितने बोले मनमथ का मनमथ रूप श्री कृष्ण चंद्र इतने सुंदर कृष्ण हैं, इनके बराबर सुंदर जगत में कोई है नहीं। इसलिए जिनकी सुंदरता देखकर लक्ष्मी भी पागल हो जाती है, हैं लक्ष्मी भी पागल हो जाते, नारायण भी पागल हो जाते हैं, जिनके रूप देखकर कृष्ण स्वयं पागल हो जाते हैं। बोले कृष्ण जब अपना परछाई को देखते हैं ना, बोले भैया ये लाला है कौन, इतने सुंदर है, इतने सुंदर है, इसलिए उसको देख करके कृष्ण कहते अगर ये रूप को पूर्ण रूप में कौन आस्वादन करती, बोले राधा रानी। इसलिए कृष्ण सोचते हैं अगली बार मैं राधा रानी बनकर के आऊंगी, फिर आऊंगी ना फिर ये रूप को मैं आलिंगन करूंगी। इसलिए कलयुग में कृष्ण स्वयं राधा जी की भाव अंगकांति लेकर के श्री चैतन्य महाप्रभु का रूप में आए। क्यों? इतने सुंदर कृष्ण, इतने सुंदर है कृष्ण, अपना माधुर्य रूप का आस्वादन करने के लिए हैं। इसलिए सबसे पहले क्या देखेंगे, बेटा का पर्सनालिटी, पहले कृष्ण सबसे सुंदर है, फिर दूसरा चीज क्या देखेंगे। इतने में सुखदेव गोस्वामी ने कहा देखो हमने तो सुना कृष्ण देखने में सुंदर, दूसरी चीज क्या देखेंगे, दूसरा चीज क्या देखेंगे, उसकी वो कुछ पैसा कमाता कि नहीं, क्योंकि क्योंकि हमारे जो भारत में ना, तुम्हारी यहाँ पर तो अलग, जैसे हमारे भारत में जब शादी करने से पहले वहाँ पर पिता माता चूज करते हैं, पिता माता चूज करते हैं बेटी को कहाँ शादी देंगे, कहते बेटी को हम कहाँ देंगे, पिता माता चूज करते हैं, इसलिए लड़का बड़ा सुंदर है। दूसरा चीज देखते हैं, बोले भैया ऐसे नहीं कोई काम धाम कुछ नहीं करता है, पैसा पैसा कोई कमाता नहीं, ऐसे नहीं अगर बेटी को शादी देंगे बेटी भूखे नहीं मर जाएगी तो
उसके पास में कुछ खाना पीना होनी चाहिए ना, तो ये खाएगी कहाँ, रहेगी कहाँ पर, खाएगी कहाँ पर? इसलिए दूसरा चेला ने दूसरा प्रश्न किया, भैया वो रहता है कहाँ पर, उसका घर कहाँ पर है, वो कोई काम धाम करता है कि नहीं? इतने में दूसरा जो शिष्य था ना, उसने दूसरा श्लोक को बोल दिया, बोले जयति ते धिकाम जैन मना कमाता कि नहीं जानते हो कहाँ रहता है? बोले वृंदावन में रहता है। बोले वृंदावन में? बोले हाँ। बोले ये वृंदावन कैसे है? बोले वहाँ का जो भूमि है ना, वो चिंतामणि जो मांगो वही मिलेगा। वहाँ के जितने वृक्ष कल्प वृक्ष है, वो वृक्ष के नीचे बैठ करके जो सोचोगे ना, वो वृक्ष वही दे देगा। बोले वहां पर पानी नहीं, वो पानी अमृत है। और वहां जब चलते है ना, ऐसे लगता है कोई सुंदर नृत्य कर रहे हैं। जब वहां पर कोई कुछ बोलते हैं, ऐसे लगता है मानो बड़ा सुंदर गाना गा रहा है, बड़ा सुंदर भजन गा रहा है, हैं? इसलिए कहते एक लक्ष्मी नहीं, हजार हजार लक्ष्मी जहां पर जिनकी चरण की सेवा करते हैं, हजार हजार लक्ष्मी जहां पर झाड़ू लगाते हैं, पैसा की मालाई माल है लक्ष्मी जिनकी चरण की सेवा करती है। भैया अगर बेटी को दोगे ना, रानी जैसे रहेगी, कोई भी जैसे रहेगी, रानी जैसे घर में रहेगी, कोई खाने पीने का चित्त नहीं। बोले वाह बड़ा सुंदर है, हाँ शादी तो इससे ही करनी चाहिए, शादी तो इससे ही करनी चाहिए। इसलिए फिर उन्होंने तीसरा प्रश्न पूछा, बोले देखने में वो सुंदर है, हैं? और शादी करोगे तो माला ही माल है, पैसा ही पैसा है, लक्ष्मी जी की चरण सेवा करते। तीसरे प्रश्न करते हैं, बोले उसका परिवार कैसे? क्योंकि पहले लोग सब परिवार को साथ में रहते थे, बेटा बेटी भाई बंधु पिता माता सब इकट्ठे रहते थे। बोले उसका परिवार कैसे है? बोले कृष्णाय वासुदेवाय देवकी नंदनाय च नंद गोप कुमाराय गोविंदाय नमो नमः। कहते उनको जो पिताजी है ना, उसको पिताजी का नाम नंद है। बोले नंद मतलब क्या है? बोले आनंद इति नंद, सबको जो आनंद दे। इसलिए कहते ना, नंद के आनंद भयो जय लाल की। हाँ जियो श्याम लाला, जियो श्याम लाला, तिली तेरी तक रही गोकुल में आयो नंद लाला, गोकुल में आयो मेरो गोपाला, मेरो गोपाला, I'm not afraid to die.
कृष्ण भक्ति करते हैं तभी तो जीवन में आनंद मिलता है ना, इसलिए उन्होंने कृष्ण को जन्म देकर आनंद दिया, इसलिए बोले उनका नाम नंद। बोले मैया का नाम क्या है? बोले यशोदा। बोले यशोदा मतलब क्या? जसम ददाति इति यशोदा, सबको जो आदर दे, सबको जो प्रेम करे, सबको जो प्रेम करे, सबका जो आदर करे। कहते ये कौन है? बोले श्री यशोदा है। बोले भैया, भैया का नाम क्या है? बेटा का नाम क्या है? उनके बेटा का नाम? बोले दाऊ दयाल। दाऊ दयाल, दाऊ मतलब बलदेव है, दयाल मतलब बलदेव प्रभु को कहते। दाऊ दयाल मतलब बलदेव प्रभु, बड़े दयाल गुरु तत्व बलदेव, बड़े गुरु। बोले वाह, परिवार तो बहुत बड़ा, बढ़िया परिवार। मतलब अगर बेटी दूंगा ना, बेटी दूंगी तो बेटी बड़े आनंद से रहेगा, बड़े खुश में रहेगा घर में बेटी, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, बड़ा शांति में रहेगी। तीन चीज हो गया, अभी चौथा चीज सबसे जो महत्वपूर्ण है। बोले भैया उसका नेचर क्या है? अगर बेटा देखने में सुंदर, खूब पैसा कमाता है, परिवार भी बढ़िया है, अगर नेचर अगर गड़बड़ी हो ना, बात बात में मारना शुरू करता है, पिटाई करे, और बात बात में क्रोध करे, नहीं तो बात बात में हाँ लड़ाई झगड़ा करता है, दिन भर पी पा करके पड़ा रहता है, शराब पीता है, हैं, दिन भर शराब पी कर पड़ा रहता है, शराब पी करके आएगा घर में लड़ाई झगड़ा करेगा। बेटा जितने सुंदर हो, जितने पैसा हो, फिर आप बेटी दोगे वहाँ पर? आप शादी करोगे उस पर? बोले भैया जरूरत नहीं, तुम अपना पैसा पास में रखो, अपना घर मकान सब कुछ रखो, जरूरत नहीं हमें शादी करने का, हैं, क्योंकि नेचर बड़ा गड़बड़ी है। इसलिए उन्होंने चौथा प्रश्न पूछे, भैया उसका नेचर कैसे है? तो उनका जो चौथा चेला ने बताया, बोले नेचर भैया कृष्ण इतने अच्छे आदमी है ना, कृष्ण इतने अच्छे, जगत में इतने अच्छे कोई है ही नहीं। बोले कितने अच्छे हैं? बोले अहो बकियम स्तनकाल कूटम जिज्ञासया अपि असाब्धि लेभे गतिम धातु चितम गतन्यम कम्बा दयालु शरणम ब्रजीम। कृष्ण इतने दयालु, कहते ना हे कृष्ण करुणा सिंधो दीनबंधो जगतपते गोपे सह गोपिका कांत राधा कांत नमस्तुते। बोले हे कृष्ण करुणा सिंधो, वो करुणा की समुद्र है, दिनों का बंधु है, दिनों के ऊपर में दया करने वाले कृष्ण हैं। और कृष्ण कौन है? बोले जो कृष्ण है, बोले अहो बकियम स्तन काल कूटम, बोले पुतना है, पुतना राक्षसी पहले थी, उसके अंदर में चार अपगुण है, चार उसके ऊपर में अपगुण। बोले पहला नंबर पुतना, बोले पुतना मतलब क्या? बोले पूतना, पूत मतलब पवित्र, ना मतलब नहीं, जो बहुत गंदी बड़ी अपवित्र थी। बोले दूसरा नंबर में बोले राक्षसी, राक्षसी थी। तीसरा नंबर में ये बच्चों को खून पीने वाली, घर घर में जाकर के बच्चों की ये खून पी रही थी, हैं, इसलिए राक्षसी। बोले कृष्ण के लिए ले करके क्या आई थी? बोले जहर, बीस कृष्ण के लिए उसने जहर लेकर के आई थी। लेकिन देखो हमारे कृष्ण कितने दयालु,
इसलिए गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, बोले गोना अब गोना प्रभु देखा ओ न काहूं, गोना अब गोना प्रभु देखा ओ न काहूं। इसलिए भगवान किसकी जो अपगुण है, जिसकी जो गंदा गुण में भगवान की नजर नहीं देते हैं, ठाकुर तो उसकी केवल अच्छे गुण को देखते हैं, इसके अंदर में अच्छी चीज क्या है। इसलिए इतने अपगुण थी, लेकिन हमारे कृष्ण ने उसके अंदर में क्या गुण देख लिया। वो जो माँ की रूप धारण करके आई थी और एक सेकंड के लिए उन्होंने एक नाटक की, क्या की नाटक करके, बोले देखो जसोदे इतने सुंदर लाला को थोड़ी पलने में झूला कर रखते हैं, ये लाला को तो गोद में लेकर के प्यार करनी चाहिए, इसको गोद में लेकर प्यार करनी चाहिए। कृष्ण इतने बात में रीझ गए, एक सेकंड के लिए जो माँ की भाव से देखा, और ठाकुर जी स्थान क्या दिया, बोलो गोलोक वृंदावन में, धाई माँ की स्थान दिया, धाई में समझते हो माँ की अनुगत्य में, जो घर में नौकरानी चाकरानी होते हैं ना, घर में जो धाई माँ उसको कहते हैं, वो राजरानी जसोदा उनकी अनुगत्य में जो सेवा करती हैं, वहाँ स्थान दे दिया। तब यहाँ विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर कहते हैं, बोले पहला नंबर पुतना, पुतना मतलब जो अपवित्र थी, अगर ठाकुर जी उसको इतने अच्छे पोस्ट दे देते हैं, अगर कोई भगवान की, जैसे कल आप लोग राधाष्टमी में बड़े सुंदर सुंदर ड्रेस पहन करके आई थी, बड़े सुंदर नृत्य कर रही थी, जैसे अच्छे कपड़े पहन करके आई थी, कल सद्धज करके आए थे ना ठाकुर के पास में, अगर वो अपवित्र होते हुए भी अगर ठाकुर दिए, अगर ठाकुर के पास में कोई स्नान करके तिलक लगा करके थोड़े सुंदर कपड़ा पहन करके गोपी ड्रेस में आई, फिर ठाकुर उसको क्या नहीं देंगे हैं। वो ले करके क्या आई थी, बोले 20, क्या लेकर के आई थी 20 जहर पैजन ठाकुर गोलोक वृंदावन दिया। यहाँ कहते हैं अगर ठाकुर के पास में आए, भले ही तुम्हारे पास, वो तो 20 लेकर के आई थी, अगर कोई खाली हाथ से आ जाए भक्ति भावना को साथ में, अगर कोई नहीं तो उनके लिए कोई एक फल लेकर के आ जाए, नहीं तो उनके लिए कोई एक सुंदर फूल लेकर के आ जाए, नहीं तो उनको प्यारा चीज जैसे मक्खन है, हाँ ठाकुर जी मक्खन चोर है, ठाकुर जी के लिए थोड़ा मक्खन लेकर के आ जाए, ठाकुर जी के लिए अगर उनके लिए थोड़ा केक लेकर के आ जाए, हाँ हाँ उनके लिए कोई केक बना करके लेकर के आ जाए, हाँ फिर ठाकुर जी उसको क्या नहीं देंगे, ठाकुर जी क्या नहीं देंगे ठाकुर जी। इसलिए बोले भैया वो तीसरा नंबर में क्या थी, बोले राक्षसी, ये राक्षसी थी, अगर कोई राक्षसी अगर आए, ठाकुर जी इतने बड़े पोस्ट दे सकते हैं, अगर कोई इंसान आ जाए, नहीं तो उनको पास में कोई भक्ति की भावना लेकर के आ जाए, फिर ठाकुर उसको क्या नहीं देंगे। इसलिए श्री सुखदेव गोस्वामी कहते हैं, किम पुनः श्रद्धया भक्त्या कृष्णाय परमात्मनि, अगर ठाकुर के पास में थोड़ी सी भक्ति भावना लेकर के आ जाओ, फिर ठाकुर उसको क्या नहीं देंगे ठाकुर जी, ठाकुर कितने दयालु ठाकुर जी कृष्ण। इसलिए यहाँ पर जब सुखदेव गोस्वामी पहले ब्रह्मज्ञानी थे, वो भगवान को निराकार निर्विशेष ब्रह्म ब्रह्म बोलते थे, लेकिन जब उन्होंने ये श्लोक को सुना ना, उन्होंने सबको त्याग दिया और हाथ उठा करके कम्बा दयालु शरणम ब्रजेम, ऐसे ऐसे कृष्ण को छोड़ करके और किसकी भजन करे, भजन करे तो केवल कृष्ण ही भजन करे, कहते और कहीं मत जाया करो, केवल कृष्ण भजन करो। बोले क्यों, जैसे कृष्ण भक्ति करोगे ना, अगर कहीं तुम्हारी उल्टा पुल्टा हो गया, मंत्र ठीक से नहीं बोल पाई, शरीर तुम्हारी ठीक नहीं, कपड़ा ठीक नहीं, अगर भगवान क्या देखते, भाव देखते हैं, ठाकुर केवल भाव देखेंगे और कोई चीज नहीं देखेंगे, नहीं देखेंगे तुमने बढ़िया कपड़ा नहीं पहनी, स्नान नहीं की, ये ठाकुर ये सब चीज नहीं देखेंगे, ठाकुर देखेंगे तुम्हारी अंदर में जो भाव। लेकिन जो दूसरे देवा देवी है ना, ऐसे नहीं, अगर थोड़ी सी तुम्हारी पूजा सेवा में उल्टा पुल्टा हो गया, तुम्हारी भक्ति पूजा में थोड़ी सी उल्टा पुल्टा हो गई, बस वो पूरा पूजा किया पूरा जीवन में संहार कर देंगे। आप बताओ रावण किसको पूजा करता था, तो उसका लंका ध्वंसो क्यों हुआ, मरा क्यों फिर वो वो तो उन्होंने 10 बार सर काट कर दे दिया, शंकर जी को 10 बार उन्होंने सर काट कर दे दिया, इसलिए उसका नाम दशानन हो गया, दशानन हो गया। ये भस्मासुर किसको पूजा करता था, ये बाणासुर किसको पूजा करता था,
काशीराज ये सब के सब शिव की पूजा करते थे, कोई माता देवी को, सब के सब खत्म हुए। बोले क्यों? बोले इनकी पूजा में थोड़ी सी अगर उल्टा पुल्टा हो जाएगा ना, वो छोड़ेंगे नहीं तुम्हें, एकदम उल्टा रिएक्शन होगा। लेकिन कृष्ण भक्ति में, राम की भक्ति में ये सब नहीं होगी। देखो तुलसीदास को देखो, सो हनुमान जी को देखो, सबरी को देखो, ध्रुव प्रहलाद को देखो, मीरा को देखो, गोपी को देखो, बल्कि ये छोटे जाति में जन्म लिया ध्रुव प्रहलाद, लेकिन कहाँ भगवान की भक्ति। विभीषण उसने राक्षस कुल में जन्म लिया, लेकिन प्रभु राम की शरण में आया। जब राम दरबार लगता था वहां पर उन्होंने बराबर आसन ठाकुर जी देखते थे। इसलिए यहाँ पर कहते भैया भक्ति करना तो कृष्ण भक्ति करो, इधर उधर मत जाया करो, क्योंकि लेने का देना पड़ जाएगा तुम्हारी थोड़ी सी अगर इधर उधर हो गई हैं। लेकिन जिसने सारी देवा देवी उनको अपना गुरु मानो, अपना जैसे शंकर पार्वती इनको अपना गुरु मानो, जैसे हनुमान जी ये गुरु है, इनकी कृपा से ही भगवान की भक्ति इनकी कृपा से मिलती, ये हमारी गुरु है। लेकिन जो हमारी इष्ट है ना, बस मेरे तो गिरिधर गोपाला दूसरा न कोई, हमारे जो इष्ट है भगवान कृष्ण ही हमारी इष्ट, श्री भगवान कृष्ण है। बोले श्री कृष्ण कन्हैया लाल की, जोर से बोले कृष्ण कन्हैया लाल की जय। हाँ, इसलिए श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर यहाँ कहते हैं, यहाँ पर ये चीज को स्थापन करते हैं, भगवान के अनेक रूप होने पर भी, जैसे उनका परमात्मा स्वरूप है, उनका ब्रह्म स्वरूप है, लेकिन होने पर भी, लेकिन उनका जो भक्ति का जो स्वरूप है उनकी है, उनका जो कृष्ण स्वरूप भगवान राम का स्वरूप है, कहते ये जो प्रेम का जो स्वरूप ये सर्वश्रेष्ठ है। इसका प्रमाण देते हैं पहले चतुसन, पहले शंकर जी, पहले सुखदेव गोस्वामी, ये पहले ब्रह्मज्ञानी थे, पहले ब्रह्मज्ञानी थे, लेकिन जब उन्होंने भगवान भक्ति की महिमा को सुने ना, सब कुछ छोड़ करके उन्होंने भगवान की भक्ति में, ये सब के सब भगवान की भक्ति में, इसलिए यहाँ पर स्थापन करते हैं भगवान की जो साकार स्वरूप है भगवान कृष्ण राम, इस स्वरूप का हमें उपासना करनी चाहिए। बोले श्री कृष्ण कन्हैया लाल की, बोले श्री वृंदावन बिहारी लाल की, बोले श्रीमती राधा रानी की, निताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल। एनीबडी हैव एनी क्वेश्चन? एनीबडी डूइंग एनी क्वेश्चन? बोलो बोलो। बाबा रे क्वेश्चन कर रहे, बड़ी तेज है। बोलो बोलो। One is that she's Srimati Radhika is born in Ravo, one in Barsana, and in Javad and some other places. But how can it be then? इसलिए इसमें अब समझ गए ना, कहते ये श्री गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कल्प भेद हरि कथा सुहागा, मतलब जो राधा रानी एक बार नहीं आए, कृष्ण एक बार नहीं आए, राम एक बार नहीं आए, उन्होंने बहुत बारंबार आए हैं बारंबार। इसलिए कभी राधा रानी बरसाना में जन्म लेती, वहाँ पर एक कुंड है, वृषभन महाराज जब स्नान करने के लिए गए तो वहाँ से श्री राधा रानी को प्राप्त किया, और किसी कल्प में राधा रानी कृतिका माता की गर्भ से ही, किसी कल्प में कृतिका माता की गर्भ से ही जन्म ग्रहण करती है, और किसी कल्प में राधा रानी रावल में जन्म लेती है। अभी जो द्वापर गई है, इसी द्वापर में राधा रानी रावल में वहीं पर प्रकट हुई, क्योंकि कृष्ण वृषभानंद महाराज और नंद बाबा ये करीब करीब पास में रहते थे, ज़्यादा दूर नहीं रहा करते थे, वो पास पास में रहा करते थे। क्यों? दोनों के अंदर में बड़ी मित्रता थी, बड़ी मित्रता थी वृषभानंद महाराज नंद बाबा में। इसलिए जब वो बरसाना में रहे वो नंदगांव में रहे, जब श्री नंद बाबा गोकुल में रहे और श्री वृषभानंद महाराज रावल में रहे, इसलिए इसी कल्प में श्री रावल में ही राधा रानी की प्राकट्य हुई है। इसलिए कल्प में अलग अलग कल्प में आने के नाते कभी कभी अलग अलग दिखता है, हैं, लेकिन कल्प भेद के लिए सब अलग हो जाता है। समझ गए हो? हाँ। हरे कृष्ण।
ठीक है, ठाकुर जी आरती कर लो। गुरुदेव की जय।